Hey everyone, welcome back to another video. And in this video, we are going to create automation brain where you can identify the request as whether website or app so that you can use it and open it whatever you want. So without further any delay, let's start the video. So till now we have covered lot of things with the Jarvis folder and the virtual studio code. So let's start the video. Jarvis wale folder ko open kar lijiye aap apne VS code ki help se. And in last video we have covered these the things how you can open app. So here we use try block and accept block to find the error, and if error occurs then use GUI to open the app. So right now we are going to create a brain about automation brain. So here create a new file named automation_brain.py and let's start the coding part here. So first of all I want to import from standard way, which is import open app import web that is capital web open. Now check the query. Here we are going to make the def function def open brain open_brain which can identify the text or query which is passed to the user, or if website in text or open website, because आप ऐसे भी उससे पूछ सकते हो कि open website named, यहाँ पे मैं named भी ऐड कर दूँगा, named इसके आगे आप query डाल सकते हो in text. In this case just remove the both keywords such as text is equals to text will modified like replace function. Replace it function है जिसके through आप किसी भी string में से किसी भी particular paragraph में से कोई भी चीज change कर सकते हो. इसको आप कुछ ऐसा समझ सकते हो कि जब आप किसी भी particular पेज पे होते हो और आपको कुछ replace करना होता है तो आप control H का use करते हो, तो आपके सामने ये दो ब्रैकेट्स आ जाते हैं कि आप क्या रिप्लेस करना चाहते हैं और क्या भी. यहाँ पे हमें दो पैरामीटर्स देखने के लिए मिलते हैं, सेम चीज़ हमें यहाँ पे भी अप्लाई करनी है. तो पहले पैरामीटर में हमें वेबसाइट लिखनी है, जो कि हम अगर वेबसाइट अपनी क्वेरी पे देते हैं तो सबसे पहले आप वेबसाइट कीवर्ड को रिमूव कर दो, राइट, कीवर्ड को रिमूव कर दो और डॉट strip. ये क्या करेगा, स्ट्रिप, स्ट्रिप एक ऐसा फंक्शन है जिसके थ्रू अनवांटेड स्पेसेस रिमूव हो जाएंगे उसके अंदर से. ओके, अनवांटेड स्पेस रिमूव करने के बाद हमें एक और इसी तरह का फंक्शन बनाना होगा बिकॉज देयर इज टू टेक्स्ट. अब यहाँ पर ओपन वेबसाइट नेम का भी हमने यूज किया था, यहाँ पर मैं कॉपी करूंगा और इसकी तरह से रिप्लेस कर दूंगा. लेट्स मूव ऑन द नेक्स्ट स्टेप. देयर इज a brain which can able to open websites, right? So I use web open, web open dot open web, or inside it I will pass the text. All right, second I will use else condition, else
I will choose to do this again, but in place of website, I will use app, that means applications, and then I will use open app dot open app. In this I will pass the text. So this is a very small and cute brain where we are going to open, and it will identify which should I open right now. So Hindi mein thoda sa aapko samjha deta hu so that aap acche tarike se samajh sake. To yahan pe humne ek file banayi thi, file ke andar hamare ek method humne banaya tha पिछले वीडियोस में, नहीं देखा है जाके देख लेना। इसी तरह वेब ओपन के अंदर हमने ओपन वेब करके एक वेबसाइट का नेम डाला था जिसकी हेल्प से ये ओपन कर रहा था, और अब इन दोनों को हमने इंटीग्रेट कर दिया है इफ एल्स कंडीशंस के हेल्प से। इफ एंड एल्स कंडीशन के हेल्प से अगर ये दोनों कीवर्ड्स आइडेंटिफाई होते हैं तुम्हारे टेक्स्ट के अंदर, वो इसे रिप्लेस कर देगा और जो एक्स्ट्रा टेक्स्ट बचता है वो उसके अंदर पास कर देगा वेब ओपन के थ्रू, और वो उस वेबसाइट को ओपन कर देगा। ओके, राइट नाउ अगर ये कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं होती है, उसमें ऐप नहीं आता है, और अगर उस पर ऐप आ जाता है तो उसे ऐप रिमूव कर देगा अगर उसके अंदर ऐप है तो, नहीं है तो डायरेक्ट उसे ओपन कर देगा। लेट्स टेक इट एज अ एग्जांपल एंड स्टार्ट डूइंग द प्रैक्टिकल थिंग्स। यहाँ पे हम वर्ल्ड टू का यूज़ करेंगे, वर्ल्ड टू, हियर इज द अवर इनपुट, सो एक्स इज इक्वल्स टू इनपुट, वॉट एवर वी आर गोइंग टू ओपन, वी कैन राइट लाइक दिस, हुकुम मेरे आका, लेट्स डू सम फन एंड हियर इट इज आवर ओपन ब्रेन, एंड इन ओपन साइड द ओपन ब्रेन वी आर गोइंग टू पास द एक्स वैल्यू एंड लेट्स रन इट। सो हियर इज एन वन इशू फ्रॉम डेटा, वेब डेटा, नो named website, so this is the module name data. Okay, all right, no module name data because ये इसके अंदर से इसको call नहीं कर पा रहा है, because ये extra चला गया, ये three tier architecture के अंदर चला गया है। तो इसको resolve करने के लिए हम एक चीज कर सकते हैं, या तो ये web data को हम इसके अंदर save करा दें, या फिर आप इसे कुछ इस तरीके से ट्राई कर सकते हो। लेट्स डू दिस, लाइक यही अगर आपका शायद आ रहा होगा पहले भी, तो आप इसे यहाँ से क्लेरिफाई कर सकते हो। क्या हम इसे यहाँ पे ऐसा लिख सकते हैं, फ्रॉम ओपन अंडरस्कोर ऐप इंपोर्ट ओपन ऐप, और यहाँ से हमें इसे हटाना पड़ेगा कुछ इस तरीके से। यहाँ से भी सेम चीज हमें इंपोर्ट करनी होगी, इंपोर्ट की जगह फ्रॉम, ट्राई कर रहे हैं, जरूरी नहीं कि ये वर्क करेगा ही, इंपोर्ट ओपन वेब, लेट्स डू वन मोर ट्राई, अगर नहीं होता है तो फिर हमारे पास दूसरा सोल्यूशन भी है। ऑलराइट, यहाँ पे मॉड्यूल नेम का ये एरर दे रहा है कि हम डेटा से उस वाली फाइल को इंपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं। सो हाउ टू रिसॉल्व दिस इशू, सो जस्ट मेक इट यूनिवर्सल, राइट। सो इसे यहाँ से हम कॉपी करेंगे, इसे अगर मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूँ, और इन प्लेस ऑफ यहाँ पे जस्ट वेब डेटा से इंपोर्ट करते हैं कुछ इस तरीके से, एंड लेट्स ट्राई अगेन। नहीं स्टेप समझ में आया, वापस से वीडियो को रिवाइंड करिए और देखिए, अभी भी सेम एरर आ रहा है कि वेब डेटा से, वेब डेटा का कोई मॉड्यूल नहीं मिल रहा है हमें। तो इसे आपको यहाँ से ड्रैग करना है और ऑटो, ठीक है, यहाँ पे हमने इसे मूव कर दिया। मूव करने के बाद इस डेटा वाले का कोई काम नहीं है अभी, तो इसे ये चीज़ आप पाईचैम के अंदर इजीली कर सकते हो। अगर आप पाईचैम यूज़ कर रहे हो तो आपको वर्क करेगा, नहीं कर रहे हो तो ऐसा मॉडिफिकेशन कर लेना और ये काम करने लगेगा। नो मॉड्यूल नेम ऑटोमेशन डॉट वेब, हमने यहाँ पे मॉडिफाई तो नहीं किया ना, वेब ओपन वेयर इज द ऑटोमेशन डॉट वेब, नहीं करना है आपको, सिर्फ वेब। ये चीज़ आप तब करोगे जब आप इसे बाहर कॉल कर रहे होगे, ठीक है, अभी आपको ये चीज़ नहीं करनी। Let's run it. यहाँ पे आ चुका है हुक्म मेरे आका, मैं यहाँ पे लिखता हूँ ओपन
YouTube, Instagram, GitHub, वेबसाइट. फॉर एग्जाम्पल ये कमांड आपने अपने चार्ज को दिया, एंटर प्रेस करते ही आपके सामने YouTube, Instagram और GitHub आपका ओपन हो जाएगा. ओके, दिस इज गुड. द सेकेंड वन इज, अगर आपने कुछ ऐसा लिखा जैसे कि ओपन, मैं चाहता हूँ क्रोम ओपन हो जाए, एंटर किया, यहाँ पे देखो ये क्रोम ओपन हो गया. बट हियर इज द वन इशू, आपने देखा होगा जस्ट नाउ कि हम जब ये ओपन कीवर्ड का यूज़ करते हैं, ये ओपन कीवर्ड रिमूव नहीं कर पाते. सो हियर आई एम गोइंग टू यूज इट वन मोर टाइम हियर, समथिंग लाइक दिस, और इन प्लेस ऑफ वेबसाइट आई एम गोना पुट ओपन, एंड सेम थिंग आई विल कॉपी इट एंड आई विल पेस्ट इट हियर सो दैट इट कैन आइडेंटिफाई द कीवर्ड एंड हुकुम मेरे आका, आई वांट ओपन YouTube वेबसाइट वेबसाइट नो इशू एंड आई विल गो नाउ ओपन क्रोम एंड हियर इज द क्रोम ओनली, राइट, इट्स गुड. सो हियर आई मिस राइट द मिस्टेक बिकॉज वेयर दिस इज द टाइपो. In place of Chrome, I write C-H-E-O-M-E. Okay. So, it is able to identify कि हम किस ऐप के बारे में बात कर रहे हैं. I hope ये ब्रेन आपको पसंद आया होगा. और इस ब्रेन के थ्रू हम इसे लास्ट में ये सिर्फ ओपन करने के लिए ही ब्रेन है. तो इन लास्ट हम इसे जार्विस के अंदर इंपोर्ट करा देंगे सो दैट जार्विस आपकी चाहे वो ऐप हो चाहे वेबसाइट हो उसे अच्छे तरीके से ओपन करा पाए. तो ये आपके ऑटोमेशन के अंदर की कुछ फाइल्स हैं जो हमने अभी तक प्रिपेयर किए हैं. अगर आपने अभी तक वीडियोस नहीं देखे हैं तो जाके देख लेना. तो ये था ओपन का. अभी हमें क्या करना है, हमें एक क्लोज का भी फंक्शन बनाना है. तो क्लोज के लिए हमें किसी फाइल की रिक्वायरमेंट नहीं है. क्लोज के लिए आप कुछ ऐसा कर सकते हो, मैं यहाँ पे लिखूँगा फ्रॉम, या फिर आप डायरेक्ट इसे लिख सकते हो इम्पोर्ट PyAuto GUI as UI or GUI, whatever you want you can write it here. अब यहाँ पे हमें def close function का use करना है, def close, right? इसके अंदर कोई argument नहीं होगा, हमें just क्या करना है GUI dot press और यहाँ पे हॉट की का यूज़ करना है आपको. हॉट की फर्स्ट आपको यूज़ करना है alt कॉमा F4. वी यूज alt कॉमा F4 टू क्लोज एनी पर्टिकुलर वेबसाइट. अब हियर आई एम गोना यूज वाइल टू वाइल और जस्ट कॉल इट क्लोज फंक्शन. How much time? I'm gonna use a sleep function with 5 seconds of sleep. How you can import it? Need नहीं है but आप कर सकते हो import time. या फिर आप ऐसे लिख सकते हो from time import sleep. Something like this. Let's run it and wait for 5 seconds and I choose to open this Chrome so that you can identify it is able to close or not. Let's see. Yeah, it is able to close it after 5 seconds. So जब भी हम इस function को call करेंगे ये कोई भी सामने जो current window होगी उसे close कर देगा. Okay, so आज हमने क्या क्या बनाया, हमने एक open brain बनाया जो कि identify करेगा कि वो सामने वाली website है वो कैसे चल रही है, कैसे वर्क कर रही है. मतलब जो हमारे सामने जो नेम आया है वो वेबसाइट का है या ऐप का है, वो दोनों को आइडेंटिफाई करेगा. आइडेंटिफाई करने के बाद उस चीज़ को आपके पीसी के अंदर ओपन कर देगा. तो ये ऑटोमेशन के बहुत ही छोटे पार्ट्स थे जहाँ पर हमने ओपन एंड क्लोज फंक्शंस देखा है. अगले वीडियो पे हम बहुत सारी चीज़ें कवर करने वाले हैं, जैसे कि आप यूट्यूब के अंदर म्यूज़िक कैसे प्ले कर सकते हो, जैसे कि स्टॉप एंड प्ले अगेन म्यूज़िक फंक्शन, ऐसी सारी चीज़ें हम अगले वीडियो पे कवर करने वाले हैं. सो विदाउट मिस एनीथिंग आपको सारी सीरीज स्टेप बाय स्टेप फॉलो करनी है. जिसने भी इस सीरीज को कम्प्लीटली फॉलो कर लिया मैं लिख के देता हूँ, आप उनमें से होंगे जिनका जार्विस सुपर एडवांस है और उन्होंने उसे खुद बिल्ड किया.
सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. आज की वीडियो के लिए इतना ही. आपने अगर ये ब्रेन सक्सेसफुली बना लिया है तो नीचे जाओ कमेंट में और अच्छे तरीके से लिख दो कि आपने ये वीडियो बना लिया. और जो भी लोग स्क्रीनशॉट लेके जस्ट गूगल लेंस का यूज़ करके कॉपी पेस्ट करते हैं उनके एरर्स आने कंटिन्यू रहेंगे. आई नो दैट. थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. मिलते हैं अगले वीडियो में. मुझे पता है आपको मेरे वीडियोस बहुत ही ज्यादा पसंद आएंगे. अगर आप ऐसे ही और वीडियो देखना चाहते हैं तो अभी स्क्रीन में क्लिक करके आप देख सकते हैं या फिर चैनल में जाकर अपने नॉलेज को और भी ज्यादा बढ़ा सकते हैं. आता